हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रदीप। दोस्तों मेरा नाम है जीतू। एक बार हम फिर आज रहे हैं एक नए कंपटीशन के साथ, जिसमें हमारे पास है 8 प्लेट छोले भटूरे, जिसमें 4 प्लेट मैं खाऊंगा और 4 प्लेट जीतू भाई खाएंगे। जो इस कंपटीशन में हारेगा उसे धनिया खाना है जड़ के साथ। दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो नीचे रेड कलर का बटन है उस पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम आपके लिए ऐसी नई नई वीडियो लगातार लाते रहें। तो दोस्तों देर न करते हुए शुरू करते हैं। 1 2 3 गो स्टार्ट।
दोस्तों जैसा कि आपने देखा इस चैलेंज का विनर मैं रहा और जीतू भाई इस चैलेंज को हार चुके हैं, तो इन्हें पनिशमेंट के तौर पे धनिया खाना पड़ेगा जड़ के साथ। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा था, प्रदीप भाई ने अपना चैलेंज पूरा किया था 15 मिनट 58 सेकंड में, जो कि प्रदीप भाई अपने चैलेंज को जीत गए थे। और मैंने अपना चैलेंज पूरा किया था 20 मिनट 4 सेकंड में, तो मैं चैलेंज को हार चुका हूँ। तो दोस्तों अब मुझे मिलेगी ये धनिया की पनिशमेंट। दोस्तों ये पत्तियां तो हर कोई खा सकता है, मगर जड़ के साथ थोड़ा मुश्किल पड़ जाता है। तो दोस्तों इस पनिशमेंट को शुरू करते हैं अपनी। दोस्तों जीतू भाई ने अपना चैलेंज पूरा किया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। दोस्तों आप कमेंट में लिख सकते हैं और किस चैलेंज को आपके लिए वीडियो लेके आऊँ। दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो नीचे रेड कलर का बटन है उस पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और हम आपके लिए नई नई वीडियो लगातार लाते रहेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।